أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين أحمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين شرفا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته I hope کہ آپ سب لوگ آج خیریت سے ہوں گے آج ہم یوسف علیہ السلام کی سٹوری کے اس پارٹ کی طرف چلیں گے جہاں پہ یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں کو کہتے ہیں کہ یا بنی یا اذهبوا فتحسسوا من یوسف اخی کہ جب وہ یوسف علیہ السلام کو بھی کھو بیٹھتے ہیں جب وہ بنیامین کو بھی کھو بیٹھتے ہیں اور اس غم اور شدت کے بعد جو بڑے عرصے بعد ان کو دوبارہ یاد آتا ہے وہ بیضت عیناہ من الحزن ان کی جو آنکھیں ہیں وہ سفید ہو چکی ہوتی ہیں غم سے اور وہ نابینا ہو چکے ہوتے ہیں اس کے بعد وہ اپنے بیٹوں کو حکم دیتے ہیں کہ تم جاؤ جا کے ڈھونڈو کیونکہ میں ایک ایسی بات جانتا ہوں اللہ کی طرف سے جو تم نہیں جانتے اور یاد رکھنا تم اللہ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید اور مایوس نہ ہونا بہرحال ان کے جو بیٹے ہیں وہ دوبارہ جاتے ہیں اس کے بعد فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایھا العزیز جب وہ یوسف علیہ السلام کے اس دربار میں داخل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یا ایھا العزیز اے عزیز مسنا واہلنا ضر وجئنا ببضاعۃ ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو مصیبت نے پکڑ لیا ہے ہم بڑی مشکل کنڈیشن میں ایک کرائسس کی سچویشن کے اندر ہم آ گئے ہیں وجئنا ببضاعت مزجات اور یہ ہم ایک بڑی ہی حقیر قسم کی ایک جنا جمع پونجی لے کے آئے ہیں اپنی فاؤفی لنا الکیلا وتصدق علینا اور آپ جو ہے نا ہمیں جو غلہ ہے وہ پورا کر دیں بلکہ اب آپ ایک رحم ہی کر دیں کیونکہ ہم اتنا بڑا اماؤنٹ تو لے کے نہیں آئے اب ہم پہ صدقہ خیرات ہی کر دیں یہ وہ ٹائم تھا جب یوسف علیہ السلام بڑے لمبا عرصہ کنٹین کرنے کے بعد اب سمجھتے ہیں کہ اب وہ ٹائم آ گیا کہ اب پورے میٹر کو ریویل کرنا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا تھا جب وہ کنویں کے اندر تھے کہ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ کہ تم ضرور بالضرور یوسف ان کو تم آگاہ کرو گے اس مسئلے سے اس اور کنڈیشن یہ ہوگی کہ ان کے وہم و گمان ان کے شعور کے اندر بھی نہیں ہوگا تو جب انہوں نے دیکھا نا کہ مسنا وَأَهْلَنَا کہ آج ہم بھی اس کرائسس کی پوزیشن پہ ہیں اور ہمارے گھر والے بھی تو ایک دم سے یوسف علیہ السلام کا دل جو ہے وہ میلٹ ہوتا ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہی نہیں ان کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی کرائسس کی پوزیشن میں ہیں اور یہ اب اس حال میں آئے کہ انہوں نے ایک طریقے سے بھیک ہی مانگ لی ہے تو اور پھر کہتے ہیں ان اللہ یجزی المتصدقین اور اللہ کا واسطہ بھی دے دیا کہ اللہ تعالیٰ جزا دیتا ہے صدقہ کرنے والوں پہ ایک طریقے سے بھیک مانگ لی انہوں نے تو یہاں پہ یوسف علیہ السلام نے سوچا کہ اب زندگی بھر کا جو وہ پیمانہ تھا وہ لبریز ہو چکا اب وہ صحیح ٹائم ہے کہ اس کو ریویل کیا جائے اور پھر وہ تاریخی جملے ادا کرتے ہیں اور اپنے بھائیوں سے پوچھتے ہیں اس اتنی بڑی پوزیشن پہ ہوتے ہوئے هل علمتم ما فعلتم بیوسف کیا تم جانتے ہو تم سب نے یوسف کے ساتھ کیا کیا تھا
और उसके भाई के साथ, इज़न तुम जाहिलून, जब तुम जाहिल थे, जब तुम लाइल थे। क्योंकि यूसुफ़ सलाम को उनकी ज़िंदगियों से, उनकी दुनिया से गए बड़ा अरसा हो चुका था, और बहुत अरसे के बाद अपने वालिद साहब के अलावा उन्होंने कभी ये लफ्ज़ ही नहीं सुना था कि यूसुफ़ इस दुनिया के अंदर एग्जिस्ट भी करता है अलैहि सलातु वस्सलाम। तो जब उन्होंने उस इतने बड़े बादशाह के मुंह से लफ्ज़ सुना कि क्या तुम जानते हो कि तुमने यूसुफ़ के साथ क्या किया था, तो उन्होंने कहा इन्नका लअन्त यूसुफ़, सब ने मिल के एक ज़ुबान होकर बोला क्या तुम ही यूसुफ़ हो, क्या आप ही यूसुफ़ है। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कहते हैं अना यूसुफ़ व हाज़ा अखी, मैं यूसुफ़ हूँ और ये मेरे बराबर में जो बैठा हुआ ये मेरा भाई है। और उसके बाद जैसे ही इंसान के नफ्स के अंदर हल्की सी बड़ाई आती है, उसको डायरेक्ट एट्रीब्यूट करते हैं यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और कहते हैं खुद मन्नल्लाहु अलैना, यकीनन अल्लाह ने हम पर एहसान कर दिया। इन्नहु मन यत्तकी, बेशक के शान ये है मन यत्तकी, जो डरता है अल्लाह ताला से, जो तकवा इख्तियार करता है, वह यसबिर, और उस तकवे के होने के साथ साथ उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसके ऊपर सब्र करता है। फ़इन्ना अल्लाहा ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, तो यकीनन उसके बदले में अल्लाह ताला कभी भी एहसान करने वालों का जो अजर है उसको ज़ाया नहीं करता। ये सुनते ही उनके भाई कहते हैं तल्लाही, अल्लाह की कसम, लक़द आसरक अल्लाह अलैना, यकीनन अल्लाह ने आपको हम पर चुना है, फौकियत दी है। वइन कुन्ना लखातीन, यकीनन हम ही ज़रूर ख़ताकारों में से थे। इन्ना कुन्ना था असल में, वइन कुन्ना लखातीन, यकीनन हम ही ज़रूर ख़ताकारों में से थे। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उस दिन अलल ऐलान, माफ़ी का ऐलान कहते हैं, करते हैं और कहते हैं ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, तुम पर कोई नदामत नहीं, तुम पर कोई पकड़ नहीं, यग़फिरुल्लाहु लकुम, मैं तुम्हें क्या माफ़ करूँ, अल्लाह तुम्हारी मग़फ़रत फरमाए, वहुवा अरहमुर रहीमीन, और वह रहम करने वालों में सबसे बेहतरीन रहम करने वाला है। उसके बाद हाल अहवाल पूछने पर चलता है कि उनके वालिद साहब की बिनाई जा चुकी है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मौजज़ा। वो कहते हैं इज़हबू बि क़मीस हाज़ा, मेरी ये कमीज़ लेके जाओ, मेरी शर्ट लेके जाओ, फ़ल्कुहु अला वजही अभी याति बसीर, और मेरे वालिद साहब के चेहरे पे इसको डाल दो, उनकी बिनाई वापस आ जाएगी। वातूनी बि अहलिकुम अजमाइन, और उस गांव से तुम एक काम करो, मेरे सारे घर वालों को लेके आ जाओ, आज अल्लाह ताला ने इतना मकाम और मर्तबा दिया है मुझे कि मैं यहाँ पर उन सबको सेटल करा सकता हूँ। वलम्मा फ़सलत अल-ईर, जैसे ही काफिला दूर होता है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से, क़ाला अबूहुम इन्नी लअजिदु रीहा यूसुफ़, वहाँ दूर कई किलोमीटर दूर उनके जो वालिद साहब हैं वो कहते हैं कि लअजिदु रीहा यूसुफ़, मैं तो यूसुफ़ की खुशबू पाता हूँ, सुभान अल्लाह, लौला अंतफन्निदून, अगर तुम मुझे जो है गुमराह या फिर रास्ते से हटावा ना समझो, अगर तुम मुझे कोसो ना, यूसुफ़ की मुझे खुशबू आ रही है। तो कहते हैं तल्लाही इन्नका लफी ज़लालिकल क़दीम, अल्लाह की कसम आप तो एक पुरानी गुमराही के अंदर है, यूसुफ़ चला गया, यूसुफ़ किस्सा पारीना बन गया, यूसुफ़ तारीख बन गया, और आपको अभी भी यूसुफ़ की खुशबू आ रही है। इससे पता चलता है जब दिल का दिल से मेल होता है, जब दिल का दिल से जोड़ होता है, तो उसके लिए ये फिज़िकल जो डिस्टेंस है ये मैटर नहीं करते, बहुत दूर से भी इंसान को इंसान की खुशबू आती है। माएँ जो होती है ना, माएँ घरों के अंदर, आप उनको कभी स्टडी करें, उनको बच्चों की आहट चालों और उनके चलने का पता होता है। दूर से दरवाज़ा खुलता नहीं और माँ कहती है मेरा फलां बच्चा आया, दूर से कोई चलने की आवाज़ आती नहीं और माँ कहती है मेरी फलां बेटी आई है। ये क्यों होता है? क्योंकि एक शख्स के साथ अपने बड़ा एक अरसा गुजारा होता है। तो उनके घर वाले कहते हैं, अब गालिबन इस टोन में अगर कोई बात कर रहा है तो हम यही कंसिडर कर सकते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम के वो पोते ही होंगे जो अपने दादा को कहते हैं इन्ना का लफी ज़लाली अल-क़दीम, आपको तो हम बड़ी पुरानी जो है ना एक भूल के अंदर देखते हैं। फलम्मा अंजा अल-बशीरु, तो उसके बाद जैसे ही वो खुशखबरी देने वाला आता है, अल्क़ाहु अला वजहिही, और उस कमीज़ को उनके चेहरे पे डालता है, फ़र्तद्दा बसीरा, अल्लाह का एक अजीम मौजज़ा होता है और उनकी बिनाई वापस आ जाती है। फिर याकूब अलैहिस्सलाम कहते हैं अलम अक़ुल लकुम, मैंने तुमसे क्या नहीं कहा था, इन्नी अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून, अल्लाह की तरफ से मैं कुछ ऐसी चीज़ें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। कौलू, वो सब बेटे कहते हैं या अबाना, ए हमारे अब्बा जान, इस्तग़फिर लना ज़ुनूबना, आप मग़फ़िरत की दुआ करें हमारे गुनाहों के लिए। इन्ना कुन्ना ख़ातीन, यकीनन हम गुनाहगारों में से थे, हम ख़ताकारों में से। अब फ़र्क क्या है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सामने जब कन्फेशन देते हैं तो वहाँ पर कहते हैं इन कुन्ना लख़ातीन, वहाँ पर लाम का एम्फेसिस एक्स्ट्रा ऐड कर देते हैं, और जब यहाँ पे उनकी गैर मौजूदगी में आते हैं याकूब अलैहिस्सलाम की, तो क्या कहते हैं इन्ना कुन्ना ख़ातीन, यकीनन हम ही
हमारी ही गलती थी। फ़र्क देखें आप एटीट्यूड के अंदर, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने कह रहे हैं तो इन्ना कुन्ना लखातीन, एक लाम मफतू जो एम्फेसिस के लिए एक्स्ट्रा ऐड होता है, उसका उन्होंने जो है ना वहाँ पर लिहाज रखा, मतलब वहाँ पर उन्होंने अपना कन्फेशन बड़े भरपूर तरीके से दिया। और जब याकूब अलैहिस्सलाम के सामने आते हैं तो क्या कहते हैं, इन्ना कुन्ना खातीन, हाँ गलती हमारी थी, अल्लाह ताला हमारी मफ़रत करे। तो इससे पता चलता है कि उन्होंने उस गुनाह को भी, उस कन्फेशन को भी, उस तौबा को भी उस तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया। तो याकूब अलैहिस्सलाम कहते हैं सौफ़ा अस्तग़फिरुलकुम रब्बी, अन करीब मैं अपने रब से तुम लोग की मफ़रत की दुआ करूँगा। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, यकीनन वो तो है ही माफ़ करने वाला, बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। फलम्मा दखलु अला यूसुफ़ आवा इलैही, फिर जब वो सारे यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आते हैं, आवा इलैही अबवैही, तो वो अपने दोनों माँ बाप, मतलब अपने जो वालदैन जो हैं, माँ और बाप को जगह देते हैं। वक़ौलत खुलू, और इससे पता चलता है कि वो अपने वालिद के इंतज़ार में उस शहर से निकल के उसके जो दाखिली दरवाजे हैं वहाँ पर खड़े होकर इस्तकबाल करते हैं। और ये मेहमानों को, मेहमानों का इस्तकबाल करने की पुरानी एक कल्चरल और एक रिलीजियस रीत और रिवाज है, जिसको हमें फॉलो करना चाहिए। ये नहीं कि हम घर के अंदर बैठे हुए हैं, जिनसे मोहब्बत होती है हम दरवाज़ों पे जाके उनका इस्तकबाल करते हैं। वक़ौलत खुलू मिस्र, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मिस्र में दाखिल हो जाएं अब्बा जान, इंशाअल्लाह आमीन, अगर अल्लाह ताला चाहे, अमन व अमान की हालत में। और उसके बाद वरफ़ा अबवैही अलल अर्श, तख़्त के ऊपर वो अपने दोनों जो उनके वालदैन हैं उनको वो बुलंद करते हैं, बिठाते हैं। वख़र्रू लहू सुज्दता, और वह सारे के सारे अपने माँ बाप के सामने सजदे के ऊपर गिर पड़ते हैं। वख़र्रू, खर्रू कहते हैं गिरने को, सुज्दा सजदे की हालत के अंदर। तो ये उस ज़माने के अंदर उनकी शरीयत के अंदर सजदा ताज़ीमी जो था वो उस वक्त जायज़ था, और आज की जो हमारी शरीयत है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल हुई, इसके ऊपर सजदा ताज़ीमी को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया। पहली शरीयतों के अंदर जिसे शरा मिन क़ब्लिना कहते हैं, उसके अंदर ये चीज़ का जवाज़ था, जायज़ थी, अगर वो सजदा ताज़ीम का हो, वो इज़्ज़त के लिए किया जाए ना कि इबादत के लिए किया जाए। और आज की हमारी शरीयत में चाहे सजदा ताज़ीम के लिए हो, रुकू ताज़ीम के लिए हो, या इबादतन हो, दोनों सूरतों में अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल सल्लम ने उसको हराम कह दिया। वक़ौल या अबती, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कहते हैं ऐ मेरे प्यारे अब्बा जान, हाज़ा तअवील रुया मिन क़ब्ल, ये मेरे उससे पहले वाले ख्वाब की ताबीर ये थी। ख़द जअलहा रब्बी हक़्क़ा, यकीनन मेरे रब ने इसको सच्चा कर दिखाया। अब उसके बाद अपने उस दर्द और उस कहानी को बताते हैं जो इतने अरसा वो अपने वाले से दूर रहने के ऊपर वो नहीं सुना सके थे। वो कहते हैं वक़द अहसन नबी अख़रजनी मिन सिजन, और मेरे रब ने मेरे ऊपर बड़ा ही अच्छा एहसान किया जब उसने मुझे जेल से निकाला। कितना प्यारा पॉइंट है। अब जब मिलने वाली बात होती है, जब मिलने वाला जोड़ने वाला एटीट्यूड होता है, तो उस वक्त इंसान उन पुराने किस्सों को कुरेदता नहीं है, तुमने ऐसा क्यों किया था, तुमने मुझे डाला क्यों था, अच्छा रियलिटी बताओ, अच्छा हकीकत बताओ। उस बात को उन्होंने गोल कर दिया ताकि भाइयों को शर्मिंदगी ना हो, क्योंकि वो कन्फेस कर चुके हैं, तौबा कर चुके हैं। मुकद अहसन नबी इज़ा ख़रजनी मिन सिजन, और यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं अपने वालिद साहब को कि मेरे रब ने मुझे बड़ा ही एहसान किया जब उसने मुझे इस जेल से निकाला। वजा बिकुम मिनल बदवी मिन बाद, और उसके बाद आपको भी वो दूर देहात से लेके आ गया। अन्ना ज़ा शैतान बैनी वबैन इख़्वती, इसके बाद कि शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फड्डा डाल दिया। इन रब्बी लतीफ़ुन लिमा यशा, मेरा रब बड़ा बारीक, बड़ा बारीक बीन है जो वो चाहता है। इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम, बेशक के वही हर चीज़ का बहुत खूब इल्म रखता है और बड़ा ही वो पुरहिकमत ज़ात है। पॉइंट की बात यह है, ना उस चीज़ का तस्करा किया जहाँ पे भाइयों ने जो है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पे जुल्म ज़्यादती की, और तस्करा किया तो सिर्फ उस चीज़ का तस्करा किया कि जब वो जेल से निकले। और उस जेल के बाद पहले क्या हुआ, जेल में जाने के बाद में जो उनको अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी बादशाहत अता की, उसका भी तस्करा नहीं किया कि एक पॉसिबिलिटी थी और होगी भी कि जिसमें हो सकता है भाई और जेलस हो जाएं। तो उन्होंने ना उस नेगेटिव एलिमेंट का तस्करा किया जिससे भाई और फैमिली हर्ट हो सकती थी, ना उस पॉजिटिव चीज़ का तस्करा किया जिससे उनकी फैमिली हर्ट हो सकती थी, शायद एक जेलसी का एलिमेंट आ सकता था। ये उनकी हिकमतों में से जो वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला ने मुझे इल्म अता किया, बातों की गहराइयाँ अता की, ख्वाब की ताबीर बताई, ये हिकमतों में से एक हिकमत थी कि क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना। रब्बी क़द आतैतनी, उसके बाद वो कहते हैं ऐ मेरे रब, यकीनन तूने मुझे अता किया है बादशाहत में से थोड़ी सी बादशाहत। एक इंसान के लिए इतनी बड़ी मिनिस्ट्री मिल जाना और उसके बाद उस मिनिस्ट्री का बेख्तियार, मतलब खुल के हर इख्तियार को इस्तेमाल करना, और उसके बाद
इतनी अथॉरिटी होना, एक इंसान के लिए कुल कायनात होती है। एक इंसान को एक घर मिल जाए तो वो समझता है कि ये मेरी कुल कायनात है, मुझे तो जन्नत मिल गई। एक इंसान को एक छोटा सा ओहदा, एक मनसब मिल जाए, वो समझता है तो मुझे तो सब कुछ मिल गया है। और अब यूसुफ सलाम की आजी देखिए, वो कहते हैं रब्बी क़द आतैतनी मिनल मुल्क, या अल्लाह तूने जो एक अजीम जो तेरी बादशाहत है उसमें से छोटा सा एक ज़र्रा मुझे दिया है, जिससे पता चलता है कि उनका विजन कितना बड़ा था। जन्नत थी, जन्नत उनका विजन थी। जब वो उस गहराई के साथ उस चीज़ को समझ सकते थे, जब उन्होंने ये मिन तबईस का लगाया जिसमें फ्यूनेस वाला एलिमेंट था कि बड़ी थोड़ी सी अल्लाह तूने मुझे बादशाह दी, इसमें पता चलता है कि उनको मिल तो गई लेकिन वो मिलने के बाद भी गनी थे, उस बादशाहत के मोहताज नहीं थे। वअल्लम तनी मिन तअवील अल हदीस, और बातों की जो हकीकत थी उसका भी थोड़ा सा अल्लाह तूने हिस्सा मुझे सिखा दिया। फातिर समावात वल अर्ज, तू तो आसमान और ज़मीन का बनाने वाला है, अंत वलीजी फि दुनिया वल आखिरा, मैं बड़े एक मनसब पर बैठा हुआ लेकिन तू ही मेरा दोस्त और तू ही मेरा जो वली है दुनिया के अंदर भी और आखिरत के अंदर। तवफ़नी मुस्लिमा, सब कुछ मिलने के बाद भी दुआ यही है, तवफ़नी मुस्लिमा, मुझे इस हाल में मौत देना कि मैं मुसलमान हूँ। वल्हिकनी बिस्सालिहीन, और मुझे मिला देना नेकोकारों में से। उसके बाद अल्लाह ताला इस पूरी स्टोरी ख़त्म करने के बाद कहते हैं अल्लाह के रसूल को मुखातिब होकर, ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबी नुही इलैक, ए मेरे हबीब ये गैब की खबरें थीं जो हमने आपकी तरफ वही की। वमा कुंत लदैहिम, आप उस वक्त मौजूद नहीं थे। इज अजमाऊ अमरहुम वहुम यमकुरून, जब वो यूसुफ के ख़िलाफ़ प्लॉटिंग और प्लानिंग और चालबाजियाँ कर रहे थे। वमा अक्सरुन नासी, और अक्सर लोग हलो हरस्ता बिमुमिनीन, अगर चाहे हिट्स भी रखें लेकिन वो हरगिज ईमान और यकीन करने वाले नहीं हैं, वो आपकी बातों को मानने वाले नहीं हैं। आप सुना भी देंगे ये किस्से, उनके सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे, आयतुल्लसाइलीन भी हो जाएगा, लेकिन वो आपके ऊपर ईमान लाने वाले नहीं। ममा तसलूम अलैहिम मिन अजर, हालांकि बात यह है कि आप तो किसी अजर का सवाल भी नहीं कर रहे कि मुझे थोड़े पैसे दे दो फिर मैं तुम्हें थोड़ी तबलीग करूँगा, मेरी कोई पेमेंट कर दो, नहीं। इन्हुआ इल्ला ज़िक्रुल आलमीन, ये तो जहानों के लिए नसीहत है। ये छोटी सी बस्ती क्या मैटर करती है, जहानों के लिए इसमें नसीहत है। वका अय्यम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्ज, अल्लाह कहते हैं कितनी ही निशानियाँ हैं ज़मीन व आसमान के अंदर। यमुर्रून अलैहा, उसके ऊपर से लोग गुजरते हैं, देखते हैं, सोचते हैं। वहुम अन्हा मुरिदून, लेकिन वो उससे एराज़ कर लेते हैं, सोचने की कोशिश करते हैं, सोच ही नहीं पाते और एराज़ कर बैठते हैं। और अल्लाह ताला कहते हैं मा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाही इल्ला वहुम मुशरिकून, और नहीं लोग की अक्सरियत अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आती है मगर साथ साथ वो शिर्क भी करते हैं। क्या पता चलता है कि सिर्फ अगर हमने कलमा पढ़ लिया है हम अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आ गए हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि हमारे ईमान कामिल हो गए हैं, हमारी तौहीद कामिल हो गई है। ये तो अल्लाह आखिरत के अंदर फ़ैसला करेगा, लेकिन अल्लाह हमें डराने के लिए, समझाने के लिए, वार्न करने के लिए बता रहा है कि ईमान के बाद भी शिर्क हो सकता है। और शिर्क याद रखेगा, अल्लाह ताला कहते हैं इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही, अल्लाह ताला इस चीज़ को कभी माफ़ नहीं करेगा कि वो कि उसके साथ शिर्क किया जाए। वयग़फ़िरु मा दून ज़ालिक, शिर्क के नीचे लेवल के कोई गुनाह होंगे, चाहेगा तो माफ़ कर देगा, चाहेगा तो अजाब देगा। और एक इंसान अगर इस मौत पे मरता है कि उसने शिर्क किया, वो ऐसे इंसान के लिए वईद है कि वो कभी भी जन्नत में नहीं जा सकता। जन्नत में जाना तो दूर की बात, जन्नत की जो खुशबू है जो कई हज़ार मील के सफ़रों के ऊपर भी नसीब हो जाती है, उसको वो खुशबू भी नसीब नहीं होगी। तो जन्नत गुनहगारों के लिए है, लेकिन जन्नत मुवाहिद तौहीद वाले गुनहगारों के लिए जिन्होंने सारी ज़िंदगी सिर्फ एक नारा लगाया आमन तो बिल्ला, मैं अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आया, तुम मस्तकिम, उसके बाद फिर वो डट गए, ज़मीन एक हो गई, आसमान एक हो गया, किसी ने माना किसी ने नहीं माना, लोगों ने कोसा, लोगों ने धोखा दिया, जो किया उन्होंने, लेकिन वो अल्लाह के उस कॉल से नहीं हटे कि हमारा रब अल्लाह ही है। तुम मस्तकम हो, फिर उसके ऊपर डटे रहे। अफ़ा अमीन, अल्लाह ताला कहते हैं डराने के लिए, तो क्या लोग इस बात से अमन में हैं, अंतियाम गौशियत मिन अदाबिल्लाह औ तातियाम सआत बख्तातुम वहुम ला यशुरून, कि अल्लाह की तरफ से उनके ऊपर कोई अजाब है, अचानक कोई अजाब आ जाए और उनका वो शऊर भी ना हो। क्या लोग इस बात से अमन के अंदर हैं? और आज बैठ देखें ना हमारा क्या हाल है, हम बैठे हुए थे ऐसे ही सुकून से बैठे हुए थे, किसी को कुछ नहीं पता था, खा रहे थे, पी रहे थे, शॉपिंग हो रही थी, पढ़ाई जा रही थी, जॉब्स चल रही थी, बिजनेस चल रहे थे, घर घर गृहस्थी चल रही थी, खाना पीना चल रहा था, रूटीन्स चल रहे थे, एकदम से बैठ गए घरों के अंदर, कुछ पता नहीं क्या हुआ,
कुछ पता ही नहीं क्या हुआ है। और ये क़यामत के दिन अहवाल खुलेंगे, कितने लोग बन गए इसके अंदर, कितने ही लोग बर्बाद हो गए, कितनों को करोड़ों का लॉस हो गया, कितनों के फाइनेंशियल ईयर्स जो है ना वो ख़राब हो गए। तो अल्लाह ताला कहते हैं अफा अमीनू, और लफ्ज़ अल्लाह ताला कहते हैं बख्ता, बख्ता कहते हैं अचानक को, कि अचानक अल्लाह की तरफ से कोई अजाब आ जाएगा, तो क्या तुम उससे अमन के अंदर बैठे हो और तुम्हारे वहम व गुमान में भी नहीं होगा। कुल ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाज़ी सबीली, आप कहें कि ये मेरा रास्ता है, अदउ इलल्लाह, और मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, अला बसीरो, बसीरत की बिहाफ विजडम के साथ मैं अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाता हूँ, अमन तबानी, और हर वो शख्स जो मेरी तबाह करता है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की दावत देता है, व सुबहान अल्लाह, और अल्लाह ताला पाक है, वमा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं मुशरिकीन में से नहीं हूँ, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका, अल्लाह के रसूल, आपसे पहले हमने कोई रसूल नहीं भेजा, इल्ला रिजालन, मगर वो सिर्फ़ और सिर्फ मर्द थे, नूही इलैहि मिन अहलिल क़ुरा, हमने उनकी तरफ वही की बस्ती वालों में से, अफलम यसीरु फिल अर्ध, तो क्या ज़मीन में घूमते नहीं हैं, फिरते नहीं हैं, फ़यन्ज़ुरू, फिर देखें, कैफ़ काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, कैसे उनसे पहले वालों का अंजाम हुआ, ठिकाना हुआ, कौम आद की बस्तियाँ थी, कौम समूद की बस्तियाँ थी, कौम लूत के साथ क्या हुआ, अल्लाह ने आसमान पर उठाया, ज़मीन पर दे मारा, चिकना चूर करके बराबर कर दिया, और एक सेकेंड के अंदर उनकी ज़िंदगियों को ख़त्म कर दिया। क्या लोग नहीं घूमते ज़मीनों के अंदर? चलें, अब घूम नहीं सकते तो टेक्नोलॉजी का दौर है, गूगल करें, यूट्यूब पर जाके देखें, कैसे कैसे अल्लाह ताला ने इरामज़ात, इमात, लंबे लंबे सुतूनों वाले लोग बनाए थे, कैसे वो लोग बनाए थे, इसको अल्लाह ताला ख़ुद कहता है लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, इस कायनात में अल्लाह कहता है हमने फिर दोबारा ऐसी कौम ही नहीं बनाई। लेकिन उनका भी बड़ा ज़ाम था अपने फ़िज़िकल पावर के ऊपर, अपनी सेहतों के ऊपर, अपनी टेक्नोलॉजी के ऊपर, अपनी रिसोर्स के ऊपर, बड़ा उनको ज़ाम और ताकत थी, अल्लाह ताला ने उनको मलिया मेट कर दिया। जाके वीडियोस देखें, देखें कितने बड़े बड़े 100-100 फिट के, 66 फिट के लोग थे, अल्लाह ताला ने उनको ख़त्म कर दिया, बर्बाद कर दिया, लंबी लंबी उम्रें थी। वलदारुल आखिरत खैर, और यकीनन आखिरत का जो घर है वो सबसे बेहतर है, लिल्लज़ीन तक़ौ, सिर्फ उन लोगों के लिए जो डरते हैं, अफला ताक़िलून, क्या तुम अक़ल नहीं रखते, हत्ता इज़्तयस रसूल, यहाँ तक कि जो रसूल हैं वो नाउमीद हो गए, वो मायूस हो गए इस चीज़ से कि उनकी ज़िंदगियों के अंदर शायद अल्लाह इन काफिरों के ऊपर अज़ाब नहीं भेजेगा, वज़न्नहुम क़द कुज़िबु, और उन्होंने यकीन किया, यकीनन मतलब कुफार ने इस बात पे यकीन कर लिया कि उनसे तो रसूलों ने झूठ बोला था। जैसे ही ये सिनेरियो बनता है, जा अहम नसरुना, अल्लाह कहते हैं हमारी मदद आती है, फनुज्जिया मन नशा, फिर हम निजात देते हैं जिसको हम चाहते हैं, वला युरद्दु बासुना अन क़ौमिल मुजरिमीन, और हमारा जो अज़ाब है वो लौटाया नहीं जा सकता, वो रद्द नहीं किया जा सकता मुजरिम कौम से, लक़द कान फ़ी क़ससिहिम, यकीनन उनके किस्से के अंदर इबरत, एक बड़ी ज़बरदस्त इबरत है, एक ज़बरदस्त उसके अंदर हिकमत है, एक ज़बरदस्त उसके अंदर एक लेसन है, लिउलिल अलबाब, उन लोगों के लिए जो बहुत अक़ल वाले हैं, अलबाब जमा है लुबुन की, और अलबाब का मतलब होता है कई अक़ल वाले, मतलब जिनके पास एक्स्ट्रा ऑर्डनरी IQ एग्जिस्ट करता है, मतलब चीज़ों को बड़े तरीके से जांचते हैं, परखते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं इस किस्से के अंदर, इसके पढ़ने में, इस समझने में, इसकी स्टार्टिंग के अंदर, इसके मिड के अंदर, इसकी जेल के अंदर, इसकी बादशाहत के अंदर, इसके माफ़ करने के किस्से में, इसके दरगुजर करने के किस्से में, फैमिली को जोड़ के रखने के किस्से में, अल्लाह कहता है इबरत है, बड़े बहुत बड़ी इबरत है अक्लों वालों के लिए। माकान हदीसें युफ्तरा, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसको घड़ लिया जाए, जिसको फैब्रिकेट कर लिया जाए, वलाकिन तस्दीक अल्लज़ी बैना यदैह, मगर ये तो इससे पहले वाली जो चीज़ें नाजिल हुई हैं उसकी तस्दीक है। मतलब क्या है, अल्लाह, बहुत सारी ऐसी बातें थी जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ऊपर घड़ दी गई थी बनी इसराइल की तरफ से या किसी और कौमों की तरफ से, अल्लाह ताला ने उसका भी इजाला किया, और बहुत सारी चीज़ें शायद हमें नहीं पता थी, अल्लाह ताला ने वो भी इसके अंदर बता दिया, व तफसील कुल्ली शय, बहुत सी चीज़ों की तफसील बता दी अल्लाह ताला ने, व हुदऊँ, और इसके अंदर अल्लाह ताला ने हिदायत रखी है, इस किस्से में अल्लाह ताला ने रहमत रखी है। और रहमत क्या है कि सलफ़ कहा करते थे कि जो शख्स भी इस सूरत को पढ़ेगा इल्ला इस्तराह लहू, मगर उसको क्या, उसको राहत मिलेगी, उसको सुकून मिलेगा। तो ये रहमत है इसके अंदर, लिकौमी युमिनून, उस कौम के लिए जो ईमान लेके आती है, जो यकीन रखती है, जो भरोसा रखती है अल्लाह के ऊपर। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सूरह यूसुफ का इस रमज़ान के बाबरकत महीने में पढ़ना, इसके लिए बैठना,
इसके लिए हमारी किसी भी किस्म की जो मेहनत है उसको कबूल फरमाएँ। अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह के रहम से आज के दिन हमने इस सूरत को कंप्लीट किया। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, जिस तरह हमने इस सूरत को कंप्लीट किया, पढ़ा ज़ौक़ और शौक़ के साथ, अल्लाह ताला हमारी बाकी जो इल्म है उसकी चाहत और उसका ज़ौक़ भी वैसे ही कायम और दायम रखे। अकूल कौली हादा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लिसाइरिल मुस्लिमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।